फरीदाबाद से दिल्ली होते हुए हम जा पहुंचे गाजियाबाद में बने हवाई एरोप्लेन रेस्टोरेंट में। और दोस्तों इस रेस्टोरेंट में एंटर करने के लिए सबसे पहले आपको बोर्डिंग पास बनवाना होता है, जिसकी पर पर्सन कॉस्ट आती है 500 रुपये, जो आपके टोटल बिल में एडजस्ट कर दी जाती है। वैसे तो ये दोस्तों प्लेन ओरिजिनल है, पर ये रिजेक्टेड प्लेन होते हैं, तो इनको इन्होंने रीयूज़ करके इन्होंने एक रेस्टोरेंट बना दिया है। और इसमें एंटर जैसे ही आप करते हैं तो लेफ्ट साइड आपको इसमें रियल का कॉकपिट देखने को मिलता है, और राइट साइड में इसका सारा इंटीरियर है, जहाँ पे आपका सिटिंग एरिया है खाने के लिए। बैठने पर हमें यहाँ पे मेन्यू दिखा, और मेन्यू में यार हमने एक चीज़ देखी कि यहाँ का जो प्राइस था वो बहुत ज़्यादा था, बट कोई नहीं, फिर भी हमने यहाँ पे अपने स्टार्टर ऑर्डर करे। और जैसे ही हमने ये ट्राई करा तो यार हमें इनमें थोड़ा भी बिल्कुल टेस्ट नहीं आया। फिर भी हमने यहाँ पे खाने के ट्राई करा, तो हमने यहाँ पे शाही पनीर ऑर्डर करा। और